हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है तिरपान स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं हिस्ट्री का चैप्टर अत्यंत महत्वपूर्ण है हर एक क्लास के बच्चों के लिए, खास तौर पे जो यूपीएससी एग्जाम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो का जो है फायदा उठा सकते हैं और ये काफी इंपॉर्टेंट भी उनके लिए रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। मिडल स्टोन एज सिविलाइजेशन कल्चर, देयर इज मीन टू द मेसोलिथिक्स, मतलब सिक्स एज देर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, देर इज अ पार्ट ऑफ द ज्योग्राफिकली सेटिंग एंड प्री हिस्टोरिक कल्चर ऑफ इंडिया। देर इज द मेसोथेलिक्स, तो वॉट यू मीन टू हेयर अ मेसोथेलिक्स एज एरा। द टर्म ऑफ मेसोथेलिक्स इज द कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड, मीजो एंड लैथिक्स। इन अ ग्रीक देयर वर्ड द मीजो मीन देर इज अ मिडल एंड लैथिक्स मीन टू द स्टोन। है ना, देर इज मेसोलिथिक्स स्टेज ऑफ द प्री हिस्ट्रीज इज देयर ऑल्सो नोन एज द मिडल स्टोन एज। इट वॉज ट्रांसलेशन ऑफ फेस बिटवीन टू द पैलोमेथिक्स इज द एंड द नियोथेलिक्स एज। देर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट हियर, देर इज अ फेस बिटवीन टू द पैलोएथिक्स एंड नियोलिथिक्स एज। ऑन द बेस ऑफ आर्कोलॉजिकली डिस्कवरी देर बिगेंस ऑफ देर मेसोथेलिक्स एज इन इंडिया सब कॉन्टिनेंट इन द डेट टू अराउंड ऑफ 10,000 BC। देर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट द पीरियड ऑफ विटनेस देर राइज इन अ टेम्परेचर एज अ रिजल्ट ऑफ विच देर क्लाइमेट बिकम अ वार्म। दिस चेंज फर्दर रिजल्टिंग इन द मेल्टिंग ऑफ ice of the earlier period and both there about a change in the flora and fauna. Though man was still in the hunting gatherings stage, he now started to fishing and some is a domestication of animal. The main tool they use are is called is a macrolithus or a small stone tool. The rock is a paintings found at the Bhimbetka near of Bhopal. Bhimbetka is near of Bhopal, beginning to a period indicate that artist is a taste of the people. The first point arrive here and there is a tool of Mesolithic period. There is a most important here. The macrolithics used during there is a Mesolithic period were very small size as varying in their length from 1 to 8 centimeters and were largely made out of choppers to the flexed fish. And some of these tools have geometric forms such as triangles, lentils and trapezium. And these tools could be attached or fixed other object to form of arrows or spear. The next year, geographical distribution of the mesothelic site. There is a most important here. The distribution of the mesothelic site indicates that is a mesothelic culture cover almost the entire India from a north to the south and east to the west. Important sites of this culture are Langhorgans, district of Mehsan and Gujarat, and Bhimbetka is near of Bhopal. In the Madhya Pradesh, Chopanis, Mando and near Allahabad is a Belun Valley. In the Uttar Pradesh is Nupur and district of is a Borodhan. In the West Bengal and Sangha Kula is a district of Verli. In there is a Karnataka and Tuticorin in the southern Tamil Nadu. There is a most important area. Here show the tools of there is the mesothelic period. There is a most important tool here. There is a square, triangles, and there is a other range of the geometrical shape here present in this diagram. There is the most important tools of the mesothelic ends here, shape on different size and difference of the era. But here this era of the mesothelic ends, there is the most important tool here, geometrical shaped. The next here is a substance of pattern. There is the most important substance pattern of the mesothelic period. The Mesothelic people is still subsisted on the hunting and gathering. But now there was a shift in the pattern of the hunting from to big animal in the Paleolithic period to their small animal, which could be attracted with the help of the bow and the arrows.
In addition to this fishing and the wolvings also become important, the isophonous remind of the cattle, sheep, goat, buffalo, pig, rat, and bisons as a hippo, dog, fox, is a lizard, tortoise, and fish, etc. has been found that are different mesothelic side. There is the most important here, and there is the most important substance pattern here. यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है मेसोलिथिक्स संस्कृति, ये काफ़ी मानने में इम्पोर्टेंट रहेगा, क्योंकि हम इसके बारे में ये बात जानेंगे कि मध्यपाषाण युगीन सभ्यताओं का क्या खासियत थी। तो सबसे पहले तो ये जान लेना हमारे लिए जरूरी रहेगा कि मेसोलिथिक्स शब्द का अर्थ क्या होता है, आखिर इस समय किस प्रकार की जो है औजार है, उनका जीवन शैली और किस तरह भौगोलिक स्थिति में लोग रहते थे और इस समय कंडीशन क्या था। तो ये सारी क्वेश्चन आपके माइंड में होगा, तो ये सारी सोल्यूशन जो है हम यहाँ पर देखेंगे। मेसोथैलिक शब्द दो शब्दों के संयोजन से बना है, मैसो और लिथिक। ग्रीक भाषा में मैसो का अर्थ होता है मध्य और लिथिक का अर्थ होता है पत्थर, अर्थात इतिहास पूर्व काल के मेसोलिथिक युग के मध्य पाषाण युग के रूप में पहचाना जा सकता है। यह समय प्राचीन पाषाण युग और नव पाषाण युग के मध्य का जो है संक्रमणकालिक चरण रहा है। जैसे प्राथमिक खोजों के आधार पर भारतीय महाद्वीप में मध्य पाषाण युग का आरंभ 10,000 ईसा पूर्व के आसपास माना जाता है, यानी 10,000 साल पहले इस सभ्यता का जो है विकास हुआ था। इस अवधि के दौरान तापमान में काफी वृद्धि दिखाई दी, जिसके परिणाम स्वरूप वातावरण में गर्मी आई और इन परिवर्तनों की वजह से प्राचीन युग और बर्फ पिघलती गई, जिससे वनस्पति और प्राणी जगत में बहुत से परिवर्तन भी दिखाई दिए। यद्यपि मनुष्य अभी भी शिकारी और भोजन संग्रहकर्ता के स्तर पर ही था, परंतु अब उसने मछली पालन और जानवरों का पालन भी शुरू कर दिया, यानी मछली पालन करना और जानवरों का पालन करना इनकी सबसे बड़ी अचीवमेंट इस काल में था। कहते हैं भीम वेटिका गोपाल के पास में चट्टानों पर इस प्रकार काल में की गई चित्रकारी, यह संकेत मिलता है कि लोगों ने सकारात्मक रुचि विकसित हो गई थी। तो देखा जाए तो ये काल जो था पहले काल से थोड़ा डिफरेंट था। पहले में जो था बिल्कुल बर्फ से ढका हुआ काल था, जहाँ पर जीवन बहुत ही मुश्किल से रहती थी, सिर्फ उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो था जीवन संभव था। लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो सारे बर्फ पिघल रहे थे और गर्मी का क्षेत्र बन गया था, और यहाँ पर कई तरह से उन्होंने जीवन भी यापन भी सीख लिया था, मछली पालन जो है शिकार करना, जानवरों को पालना, तो इस तरह की चीज़ें जो थी उस समय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण थी, यानी मध्य पाषाण युग के कारण। तो देखते हैं आगे क्या है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है मध्य पाषाण युग के औजार। देखिए औजार में भी कुछ विशेषता इस समय काल में देखने को मिला। मध्य पाषाण युग में प्रयुक्त किए जाने वाले पत्थर के सूक्ष्म औजार आकार में बहुत ही छोटे होते थे, यानी उसमें सूक्ष्म औजारों का उपयोग किया जाता था, और इनकी लंबाई 1 से 8 सेंटीमीटर के बीच अलग अलग होती थी, और इन्हें मोटे तौर पर छीले गए पतली खपचिया जैसे टुकड़ों से बनाए जाते थे। इनमें कुछ औजारों का आकार जो थी ज्योतिमीय रूप में होता था, जैसे कि आपका जो है स्कूल के बैग में अगर आपने ज्योमेट्री बॉक्स होगा जिसमें त्रिकोणीय आपको मिलेगा, चंद्रकार मिलेगा, तो उस तरह के इसका जो था उनके टूल हुआ करते थे, यानी उनके जो औजार होते थे ज्योमितीय रूप में होता था, मैथमेटिक कैलकुलेशन के लिए बॉक्स जो यूज़ होता है वैसा था, यानी इसमें थे त्रिकोण, अर्धचंद्रकार, लंबतकार, और इनके औजार के तीर या भाला बनाने के लिए वादा या उनमें बैठाया जा सकता था, इस प्रकार से उन्होंने बनाया था। जैसे कि इस चित्र में भी आप देख सकते हो कि इनके औजार किस प्रकार के थे। आपको इस चित्र को देख के ये एहसास हो गया होगा कि उनके औजार जो थे आपके ज्योमेट्री जैसे ही थे। जैसे ज्योमेट्री में आपको होता है देखिए त्रिकोण है यहाँ पर, लंब जो समलंब है, जो पुष्ट फलक है, नव चंद्रकार है, अंड मनमुखी है, चतुर्थ फलक है, सुआ है, रुबिन फलक है, पाश्वी फलक है, तो ये इस तरह के जो हुआ करते थे उनके औजार हुआ करते थे इस काल के अंतर्गत। और भी आप देख सकते हो इसमें फलक हो गया, जो खतर खुरची थी, दो मुहानके थे सिर वाले खुरचेले थे, तो इस प्रकार के थे, और भी हैं जिसको हम देख सकते हैं नीचे। अब देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कटेदार वर्ची, मुड़ी, हसिया, दस्ते के लेकर सक्ष फलक, तो इस तरह के जो औजार थे उस समय के जो थे काफ़ी इंपॉर्टेंट थे और काफ़ी उपयोगी भी थे, तभी जो थे वो मछली पालन और पशुपालन करने में बहुत ही आसान सक्षम हो गए थे और समय भी उनके अनुकूल हो गया था। देखा जाए तो अगला हमारा टॉपिक जो है मध्य पाषाण युगीन स्थलों और जो है भौगोलिक विभाजन, आखिर उस समय भौगोलिक विभाजन किस प्रकार की थी।
मध्य पाषाण युगीन स्थलों के विभाजन से संकेत मिलता है कि मध्य पाषाण युगीन जो है सभ्यताओं का आवास उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम भारत में मिलता है। इस सभ्यता के प्रमुख स्थल थे गुजरात में जो है लंगनास जिला होम संग्राम और मध्य प्रदेश में जो है भीम बेटका जो है भोपाल के पास है और उत्तर प्रदेश में जो है चौपानी मांडे यानी इलाहाबाद के पास वेलन घाटी और पश्चिम बंगाल में जो था बीरभावपुर था जिला वर्धमान था और कर्नाटक में जो है था संगनाकालू जिला जो था बेलारी और दक्षिण तमिलनाडु में जो है तूतीकोरिन। सो इस सारे चीज़ें जो थी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी जिसको जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है जीवन यापन की पद्धति। देखिए जीवन यापन की पद्धति उनका किस प्रकार से था। कहते हैं ये समय जो था थोड़ा सा गर्म था, थोड़ा सा रहने लायक बन गया था, बर्फ़ पिघल रहे थे, तो उस समय जीवन यापन की कुछ पद्धतियाँ जो उन्होंने जाना और समझा वो अत्यंत महत्वपूर्ण थी। मध्य पाषाण युग के लोग सभी भी अपना जीवन को यापन शिकार और संग्रह से करते थे, यानी उनका जीवन का जो मेन यापन होती थी वो शिकार होता था या संग्रह से किया करते थे। परंतु जब शिकार के तरीकों से कुछ बदलाव आ गया था, जैसे कि प्राचीन पाषाण युग के बड़े जानवरों के स्थान पर छोटे छोटे पशुओं को भी शिकार होने लग गया था, जिन पर जो है धनुष बाण और तीरों से आक्रमण किया जा सकता था। इसके अतिरिक्त जो है मछली पालन और पक्षियों के शिकार को भी महत्व दिया जाने लग गया था। मवेशिया भेड़ बकरी भैंस सुअर चूहे जंगली सांड दरियाई घोड़े कुत्ते लोमड़ी छिपकली मेढक मछलियां आदि प्राणियों के अवशेष मध्यकालीन पाषाण स्थान से प्राप्त हुए हैं। इसका मतलब ये साफ हो जाता है कि इन चीज़ों का वो लोग प्रयोग किया करते थे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होता था, यानी जीवन यापन करने के लिए हर तरह से जो है मवेशिया भेड़ बकरी भैंस सुअर चूहे जंगली जानवरों पर वो आश्रित थे। और देखा जाए तो मछली पालन करना भी उनका प्रमुख था और पशुओं के शिकार और पक्षियों के शिकार करना उनके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य में से एक था अपना जीवन यापन करने के लिए। तो ये काफ़ी मानने में इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर आता है।